दोस्तों गाड़ी भी 350 सीसी का, इसका काम भी थोड़ा ध्यान से करना पड़ेगा। ये तो स्प्लेंडर गाड़ी नहीं है ना, थोड़ा बहुत कचरा रहेगा चल जाएगा। इसमें थोड़ा सा कचरा अगर आ गया दोस्तों हाइड्रोलिक में, तो फिर से टिक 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 साउंड आने लगेगा, फिर खुलना पड़ेगा। फुल फिटिंग बहुत ही दिक्कत है, और इसका पार्ट्स का दाम भी ज़्यादा अवेलेबल हम लोग का एरिया में मिलता नहीं दोस्त। तो अच्छा से पेट्रोल थोड़ा बर्बाद होगा इसमें, तो हाइड्रोलिक में फंसेगा, अच्छा से मार देते इसमें वॉश, ठीक है ना, ताकि इसमें कोई प्रॉब्लम ना हो। एकदम बिल्कुल टांस हो गया, इसमें कोई भी कचरा नहीं है, एकदम बिल्कुल एकदम टांस है, कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्त। और हम जो है ये सिलेंडर भी अच्छा से साफ कर दिए, हेड भी अच्छा से कर दिए, और ये जो है गियर पिनियम इसको भी साफ कर देते हैं, टाइमिंग गियर पिनियम, चलो सब कंप्लीट हो गया। और जो स्टेट है ये सब हेड ब्लॉक का, ये भी हम लोग पेट्रोल से। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे हम, तो हम फिर ये गाड़ी रेडी हो जाएगा। अभी करीब 2 बज गए, 2 टाइम हो गया, अभी 2 PM। तो 1 घंटा का अंदर हम लोग पूरा फिट करके इसको स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू से अंत तक देखिए, तो कैसा क्या होता है, कैसा साउंड होता है, कैसे फिट करते हैं। वीडियो स्किप नहीं कीजिएगा दोस्तों, फुल वीडियो देखिए। और चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, का इस चैनल में हर एक वीडियो मिल जाएगा बाइक का रिलेटेड। चाहे गाड़ी 100 सीसी हो, चाहे 350 हो, चाहे 500 हो, उससे कोई लेना देना, काम दोस्तों सभी सेम होता है, सिर्फ उसका टाइमिंग अलग अलग होता है, ठीक है ना। तो फटाफट से हम लोग काम शुरू कर देते हैं दोस्तों। चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, दोस्तों के बाद जरूर शेयर कीजिएगा। अभी इसमें कितना टोटल खर्चा होगा हर चीज हम बता देंगे, कितना मेरा मजदूरी हर चीज बता देंगे। तो हम लोग शुरू करते हैं फटाफट फिटिंग। तो यहाँ पे कपड़ा है, तो पहले हाइड्रोलिक पंप फंसा लेते हैं, फिर यहाँ का लॉक फंसा लेते हैं। तो हाइड्रोलिक पंप फंसाने के बाद दोस्तों ये दोनों पिन है डेंजरस प्रॉब्लम है। हाइड्रोलिक पंप फंसाने के बाद ये पिन फंसा के लॉक कर देंगे, तभी कपड़ा उठा देंगे, तब फिर हम लोग सिलेंडर फंसाएंगे, ठीक है ना दोस्तों। सिलेंडर फंसाने के बाद हेड भी फंसा देंगे, फिर बाद में हम लोग टाइमिंग मिलाएंगे, फिर अच्छा से टाइफिट मिला के फिर हम लोग RS कवर लगेंगे, गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। तो ज़्यादा टाइम लगेगा, 1 घंटा के अंदर ये गाड़ी कर देंगे हम लोग तैयार। तो दोस्तों फटाफट से हम लोग काम शुरू करते हैं। ये हो गया दोस्तों हाइड्रोलिक पंप। तो हाइड्रोलिक पंप अभी हम लोग खोलते हैं दोस्तों। ये हो गया हाइड्रोलिक पंप, देखिए। तो दोस्तों ये जेन्युइन हाइड्रोलिक पंप है। एक खुल गया रबर, ये रबर कहाँ रहता है भाई, ये रबर ओहो यहाँ पे ऑयल जो निकालता है यहाँ पे घुसा हुआ रहता है कंपनी से, ठीक है ना दोस्तों। ये रबर निकाल देते हैं। अभी बहुत आदमी लोग भाई ये उल्टा सीधा, तो दोस्तों कोई उल्टा सीधा नहीं है, सेम है, सेम कोई उल्टा सीधा नहीं है। देखिए यहाँ पे रोलर सिस्टम में बेरिंग यहाँ पे घूमेगा, ठीक है ना, और ऐसे ऑयल आएगा, ठीक। तो रोलर सिस्टम नीचे में आएगा, इसको भी खुलते। ये खुल गया दोस्तों, दोनों हाइड्रोलिक पंप है, देखिए इसमें रबर लगवाए, ये निकाल दिया, इसको भी निकाल दिया, ठीक है ना। दोनों सेम है दोस्तों, कोई फर्क नहीं है, कोई चेंजिंग नहीं है, ठीक है ना। तो किधर भी लगा सकते, कोई दिक्कत नहीं दोस्त, दोनों सेम सिस्टम है। ऐसा बसेगा, यही हो गया जैसा ऑयल पंप होता ना, यही हो गया ऑयल पंप, मान चले ऑयल पंप तो इधर ही है ऑयल पंप। ये होगा जैसा टाइफिट होता है ना, टाइफिट जैसे यहीं से होता है दोस्त। तो फटाफट से हम लोग हाइड्रोलिक पंप फंसा लेते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों इसमें थोड़ा सा हम लोग दे देते हैं इंजन ऑयल, ठीक है ना। ये हाइड्रोलिक पंप में थोड़ा सा ऑयल दे देते हैं, तो आराम से हम लोग फंसा देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो ऐसे हम लोग हाइड्रोलिक पंप को रॉयल एनफील्ड का फंसाते हैं। अभी आराम से भाई फंस जा। एक फंस गया, अभी दूसरा भी फंसा देते हैं, ठीक है ना। हाइड्रोलिक पंप एक फंसा दे, ये हो गया पुराना वाला दोस्तों, ये हो गया पुराना, एक नया फंस चुका, अभी दूसरा नया फंसा रहा है हम लोग। तो आराम से फंस जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों हाइड्रोलिक पंप फंस चुका है। तो अभी हम लोग का काम क्या है दोस्त, देखिए ये दोनों पिन हम लोग जैसे खुले वैसे फिटिंग करेंगे, ठीक है ना। जैसे खुले, बहुत ही डेंजरस काम है दोस्तों। ये हल्का दिमाग से नहीं लेना चाहिए, बहुत ही डेंजरस दिमाग है। इंजन में घुसेगा तो दिक्कत होगा, बहुत ही दिक्कत होगा। तो प्यार से जैसे खुले ऐसे हम लोग फंसा देते हैं, फिर ऊपर से ये लॉक हम लोग फंसा देंगे, ठीक है ना। दोनों पिन फंसाने का बाद जैसे खुले ऐसे फंसाना है, दोनों पिन फंसाने के बाद ऐसे लॉक करके एलेंकी टाइट कर देंगे। तो फटाफट से हम लोग फंसा लेते हैं इसको। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे एक एलेंकी, ठीक है ना, हम लोग फंसा दे। अभी टाइट करने में थोड़ा सा दिक्कत होता है, यहाँ पे फंसा के हम लोग टाइट करते, ठीक है ना। पहले जितना है कर दे, चलो पकड़ो इसे।
तो दोस्तों हम ऐसे ही धीरे धीरे काम तो करना पड़ेगा, क्या थोड़ा दिक्कत बोला जाएगा, ठीक है ना। अगर ऐसे करते बहुत दिमाग से इसमें खुले भी है और इसमें सेटिंग भी किया, अभी धीरे धीरे देखिए इसमें से धीरे धीरे टाइट होगा। अगर ये हम फंसा देंगे तो आराम से ऐसे टाइट हो जाएगा। चलो इसमें हम लोग कपड़ा घुसा दें ताकि अंदर ना घुसे, ऐसे ही धीरे धीरे टाइट होगा। लगभग हो गया दोस्तों। हाँ, इसका काम कंप्लीट। अभी ये बड़ा वाला का मदद लेना पड़ेगा। दिखाओ सही से, दिखाई देता ना। हाँ तो फंस गया, देखें यहाँ पे लिंक फंस गया। अभी टाइट हो गया है यार, थोड़ा सा टाइट हुआ, उतना हाथ टाइट करने का कोई जरूरत नहीं है, ठीक है ना। चलो भाई यार थोड़ा सा तो दोस्तों ये फुल टाइट हो चुका है। अब थोड़ा सा कोशिश कर लेते हैं, देखते हैं क्या हाल है। तो दोस्तों करंट भी चला गया और ये फुल टाइट हो गया, इसका काम कंप्लीट। तो अभी निकाल लेते इसका कपड़ा। तो दोस्तों इसका कपड़ा निकाल ले। इसका हाइड्रोलिक पंप का जो ये फिन, दोनों फिन लॉक हो चुका है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, आए थे बहुत देर हो गया, तो दोस्तों अब तक स्टार्ट हो जाता है। तो हम लोग का पास रनिंग कम बहुत आ गया था, तो एक्चुअली मार्गा गाड़ी का काम बहुत कम पकड़ते, 80% नहीं पकड़ता। जो हम शुरू से काम करते उन्हीं का काम करते एक साथ। तो जान पे जाएंगे, फिर भी मना कर दिया था 2 गाड़ी को, बोला नहीं करना पड़ेगा आज ही टाइम में। तो दोस्तों आज तो ये गाड़ी जितना भी रात हो जाए कोई दिक्कत नहीं, हमको करना ही पड़ेगा। सर्विस हो गया, गेले मार FI की अम्मा गाड़ी, वो भी काम हो गया। तो अभी टाइम मिला तो दोस्त हम बोले थे करीब 2-3 बजे तक स्टार्ट होगा, तो नहीं हो पाया दोस्त। अभी टाइम हो गया 5, तो 6 बजे तक कंप्लीट, 1 घंटा में कंप्लीट कर देंगे दोस्तों। यहाँ पे ये बोलो गैस थे हम लोग रेसिबन लगा दे इसमें, ठीक है ना। तो दोस्तों इधर का काम हो गया, हाइड्रोलिक का काम। तो अभी इधर फटाफट से फंसाते हैं पे। चलो भाई फंस जाओ। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे फाट चुका है, ठीक है ना, सही तरीका से फाट चुका है। फिर रेसिबन दे दिया अच्छा से। आज दोस्तों ये हो गया ओरिजिनल रॉयल एनफील्ड का बोलोक गैस की। तो हम लोग बोलोक पैकिंग बोलते हैं अक्सर। चलो कोई बात नहीं, काम से मतलब नाम से मतलब नहीं है दोस्त। तो इधर का काम हो गया। अभी मेरा एक दोस्त गया बाहर में शायद कोई काम में, तो अभी हम लोग 2 आदमी मिलके इसमें लगाएंगे सिलेंडर। सिलेंडर लगाने का बाद मतलब बोलोक, ठीक है ना, हम लोग वॉश करके रख दिए। बोलोक लगाने का बाद जो भी है देखिए ऐसे है, हम लोग पेट्रोल से पहले वॉश करके रख दिए थे। फटाफट से हम वॉश तो कर ही ले सब कंप्लीट। अभी हम एक आदमी आएगा तो 2 आदमी मिलके हम लोग फिट कर देंगे इसको। इधर गया रे छोटू, जल्दी आ जा, चल पकड़ सिलेंडर को पकड़। तो दोस्तों अब हम लोग यहाँ पे पकड़ेंगे, तो भाई हिलाना मत, ठीक है ना, ज्यादा ये ना करना। सेंटर कर, सेंटर कर, सेंटर करवा। तो दोस्तों गजल पिन फाट चुका है। अब इसमें लगाएंगे हम लोग लॉक, ठीक है ना, थोड़ा सा जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे फाट गया, लॉक किधर रखेंगे हम, यहाँ पे ना। तो दोस्तों ये हो गया लॉक। थोड़ा सा हम कपड़ा दे लेते, मगर रिस्क ले लेंगे दोस्त, ये घुस जाए तो फिर दिक्कत हो जाएगा। ये नॉक प्लस का मदद लेंगे, ठीक है ना। ये हो गया नॉक प्लस दोस्त। चलो भाई अच्छा, तो अभी सही से नहीं फंसा, आप फंसेगा, इसको खेलेंगे और फंस जाएगा अच्छा से। तो दोस्तों एक तरफ फंस गया, दोनों तरफ फंस गया, कोई दिक्कत नहीं है, सही से उठाओ। तो दोस्तों अब इसको सही करते सेंटर में। हाँ सेंटर हो गया ना, देखो सही से सेंटर हो गया ना। तो दोस्तों दिखाई देता ना, थोड़ा जूम करके दिखाओ दोस्त। तो दोस्तों इधर कंप्लीट, ठीक है ना। तो धीरे धीरे हिलाओ, उठाओ इसको, तो नहीं देखते तो हिला। दोस्तों अभी हम लोग फटाफट से इसको फंसा लेते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों देखिए हम लोग अभी
सिलेंडर को फंसा लेते एकदम प्यार से, भाई फंस जाओ। तो दोस्तों देखिए बिल्कुल फंस चुके हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा कपड़ा मार देते हैं। तो दोस्तों ये सब कचरा इसलिए हम साफ नहीं करेंगे, ज्यादा साफ करने से टिंग टिंग आवाज आ जाएगा, जैसा गेलेमा सुपर में आता है ऐसे आवाज आ सकता है। तो ऐसा ज्यादा साफ करने का जरूरत है, जो मेन चीज है वो साफ कर दे, ठीक है ना, बिल्कुल टर्न से। तो अभी हेड गेस्केट, चलो तो अभी हेड गेस्केट फाड़ते। इसका हेड गेस्केट का कीमत है दोस्तों 356 रुपया, 356 मान चले 350 मान चले। तो ये हो गया हेड गेस्केट। तो थोड़ा सा रिसीवर देते हैं, अगर नहीं भी देंगे फिर भी चलेगा दोस्त। ये जेन्युइन हेड गेस्केट हो गया रॉयल एनफील्ड का, मगर हम दे देंगे, वैसा काम नहीं करेंगे। शौक बोला कोई धोखा वाला काम नहीं करेंगे, थोड़ा थोड़ा लगाओ, थोड़ा थोड़ा। तो सब काम हम करेंगे नहीं दोस्त, हल्का हल्का हम रिसीवर लगा देंगे, ताकि हम 90% सीना टांग के बोलेंगे लीकेज प्रॉब्लम नहीं होगा इसका। डबल सब लगा ना, कोई दिक्कत नहीं। तो दोस्त अभी इसको करते हम लोग हेड गेस्केट फिटिंग, ठीक है ना। यहाँ पे डबल में फंस गया, चलो सभी कंप्लीट हो गया, इधर काट चुके हैं ना। तो अभी क्या करेंगे, हेड डालना है ना। चलो तो दो अभी हम लोग डालेंगे हेड इसका। मेरा कपड़ा मार लेते, यहाँ पे वही लग गया था। हो गया ना। तो दोस्तों ये हो गया रॉयल एनफील्ड का हेड, ठीक है ना। कितना बड़ा हेड देखा ना, थोड़ा जूम करके देखा नहीं तो। ये हो गया बाल पुराना वाला है दोस्त। सिर्फ इसका प्रॉब्लम था हाइड्रोलिक में, हाइड्रोलिक हम लोग दोनों नया लगा दिए, ठीक है ना। ये हो गया हाइड्रोलिक, एक इधर दो हाइड्रोलिक नया लगा दिए। तो दोस्तों अभी इसको बैठा देते, ठीक है ना। चलो फंसा देंगे हम लोग तुरंत। तो दोस्तों अभी हम लोग हेड भी फंसा ले, भी फंसा ले, ठीक है ना। अभी क्या करेंगे, देखिए 4 फीटों का वाशर है, ठीक है ना। अभी 1 2 3 4 अभी इसमें सिर्फ ये सब नाट लगाएंगे, ठीक। तो थोड़ा सा हम लोग वाशर डाल नाट लगाएंगे, फिट कर लीजिए इसको। तो दोस्तों अभी टोटल नाट लगा अभी 2 बचा है, ठीक है ना। तो देखा ऐसे फंसा है 12 नंबर पी में, और ऐसे टाइट कर देते हैं। देखिए फंसा है, इसको भी ऐसे टाइट कर देते। तो थोड़ा सा हम टाइट कर देते। तो दोस्तों हेड का सारा नाट हम 12 नंबर टी का मदद से टाइट कर देते, ठीक है ना। तो दोस्तों सारा नाट टाइट हो चुका है, 6 12 नंबर का नाट, ठीक है ना। तो दोस्तों फिर एक बार से चेक कर लेते हैं, ये भी लट्ठा निकला छोटू देख तो दोस्तों जैसा हम फिटिंग कर दिए, ये लीकेज नहीं होगा 90% मेरा गारंटी है। मैं अपना दिमाग से लगाते हैं, ठीक है ना। कि ओरिजिनल रिसीवर भी डाल दे, हल्का हल्का फिक्स हो गया एकदम, जैसा कंपनी का होता है उससे खराब नहीं होगा दोस्त, उससे अच्छा होगा 1%, मगर खराब नहीं होगा, मेरा गारंटी है। अच्छा से फिट कर दिए। अभी हम लोग क्या करते हैं, ये जो हाइड्रोलिक का रॉड दोनों फंसाते हैं, टाइमिंग वाइमिंग फटाफट से फंसाते हैं, ठीक है ना दोस्तों। ये दोनों रॉड को फंसाते हैं, ठीक है ना दोस्त। देखिए एक बड़ा एक छोटा, कपड़ा उठा देते हैं, एक बड़ा एक छोटा। जो दोस्तों देखिए बड़ा है ना, एक बड़ा एक छोटा, यहाँ पे हाइड्रोलिक पार्ट, ठीक यहाँ पे फंसा। चलो ये हाइड्रोलिक बनाएंगे तो ये भी उठेगा, ठीक है ना। ये देखिए
ए भाई घूमो थोड़ा, ये देखा हाइड्रोलिक उठाएंगे इधर से भी उठेगा। चलो बड़ा वाला का छोटा वाला इधर, कोई दिक्कत नहीं, आराम से फंस चुका तो फटाफट से हम लोग फिट कर लेते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे फंसा लेते हैं, ठीक है ना, फंसाओ इधर, फंसाओ इसे, फंसाओ धीरे धीरे, यहाँ पे घाट होगा, नाक में फंसाओ, आराम से फंस जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, हम तो आई है ना, कोई टेंशन वाला बात है नहीं। देखिए यहाँ पे रोका के हम लोग फंसा देते हैं, ठीक है ना, हाइड्रोलिक उठेगा तो यहाँ पे फिट होगा, ठीक। ये टाइट मत करो, अल्टर हो गया क्या, ये देखो फंस गया कहीं पे, देखो ये ज्यादा घुमा दे तो, हाँ अब ऐसे होगा, ठीक है ना। ना अब फंस गया, सही है, बिल्कुल सही है। चलो टाइट, हल्का हल्का टाइट करो। तो दोस्तों अभी हम लोग फुल टाइट नहीं कर सकते, ठीक है ना, अभी हाथ से सिर्फ टाइट करके फंसा देंगे। हम लोग यहाँ पे टाइमिंग पिनियम फंसाना है, अभी मेन काम बाकी, इसका मेन टाइमिंग है इधर भी है दोस्त, यहाँ पे टाइमिंग मिलाते हैं, फुल टाइट मत करना, हाथ से सिर्फ ये ना। तो हम लोग पूरा गाड़ी खुले थे, हेड ब्लॉक हाफ इंजन का काम लगभग मान चले हो गया। अभी हम लोग फंसेंगे सेम पल्सर जैसे, हम पहले भी एक वीडियो में बताए दोस्त, अभी बताए सेम पल्सर जैसा है। तो फटाफट से हम लोग फंसा लेते हैं। यहाँ पे डॉट का निशान आ गया, यहाँ पे डॉट निशान आ गया, यहाँ पे फंसेंगे और एक डॉट यहाँ पे सेम मिल जाएगा तो टाइमिंग में आ जाएगा। फिर इसमें ज्यादा पीले नहीं होना चाहिए, ज्यादा इसे आवाज नहीं करना चाहिए, ऐसा अगर ज्यादा अप एंड डाउन होगा तो टिक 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 आवाज निकल जाएगा, ठीक है ना। और ज्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए, मतलब बिल्कुल टाइट फिट जैसे एडजस्ट करते ना कोई भी गाड़ी, चाहे सुपर, चाहे ग्लैमर, चाहे पल्सर, चाहे स्प्लेंडर, सेम टाइट फिट जैसा है, ना ही टाइट ना ही लूज, नाप से हिसाब से सेम। ये थोड़ा हिलना भी चाहिए, ये भी थोड़ा हिलना चाहिए, मगर आवाज नहीं करना चाहिए, नहीं तो फिर टिक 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 आवाज आ जाएगा। ये सेम टाइट जैसा मिलाना है। तो फटाफट से हम मिलाते हैं। अरे मिलाने का तरीका 13 नंबर नाट यहाँ पे लूज करेंगे और यहाँ पे बूस्ट सिस्टम है, तो थोड़ा अप एंड डाउन करके जहाँ पे टाइट होगा यहाँ पे टाइट कर देना है, लूज है से लूज, ऐसा सेम। तो दोस्तों फटाफट से हम फंसाते हैं, यहाँ पे 2 डॉट का निशान आ गया, यहाँ पे डॉट का निशान, तो ऐसे हम फंसा देते हैं और इसको इधर फंसाएंगे, ठीक है ना, और बिल्कुल सेम हो जाएगा। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हाईवे में गाड़ी बहुत चल रहा है, हॉर्न भी बहुत बजा रहा है, दोस्तों के बाद जरूर भी वीडियो शेयर कीजिएगा, कितना का पार्ट्स लगा, कितना मेरा मजदूरी टोटल बता देंगे। तो दोस्तों फटाफट से हम फिटिंग कर लेते हैं इसको, ठीक है ना। इसको हाइड्रोलिक को थोड़ा उठाएंगे, फंसाएंगे, ठीक, और आराम से यहाँ पे डॉट का निशान किधर है होना है ना। भाई किधर हो, यहाँ पे नहीं हुआ दोस्त, यहाँ पे गलत निशान आ गया, तो हमको यहाँ पे लगा होगा। हाथ से टाइट करना, ज्यादा टाइट नहीं करना। तो दोस्तों यहाँ पे डॉट मिल चुका है, ठीक है ना। आगे फंसाएंगे इसको, इधर डॉट डॉट मिल गया, अभी यहाँ पे एक डॉट है, मतलब एक पिन मारा हुआ है, इधर भी एक पिन, ठीक है ना। तो हाइड्रोलिक थोड़ा सा उठाते हैं यहाँ पे, इसको इधर है डॉट, ओ भाई तू आजा डॉट, तो इसको भी हमको ध्यान से काम करना पड़ेगा, नहीं तो ये ऑयल पंप का पिन हमको हम खुल लेते हैं, ठीक है ना। अगर दिक्कत करेगा आपको, इसको खुल लेते, ये दिक्कत हो सकता है, टूट जाने से फिर दिक्कत होगा। तो दोस्तों देखिए दोनों टाइमिंग पिन हम फंसा दे, ठीक है ना। तो अभी ये सब टाइट कर लेते हैं, यहाँ पे टाइट करके हम लोग टाइट भी देख लेते हैं, मतलब टाइट क्या यहीं से एडजस्ट होगा, जैसे हम लोग सुपर में ऐसा ही करते ना, और यहाँ से टाइट होगा, यहाँ से जैसे करेंगे देखिए दोस्त ये जाम हो गया, इसमें फिर से मिलाना होगा, और ये ठीक है, देखिए एक ना टाइट ना लूज, मीडियम मिलना चाहिए, और ये हो गया टाइट, इसका मतलब ये एडजस्ट करना पड़ेगा, ठीक है ना। इसको एडजस्ट करेंगे आप, एडजस्ट कैसा करेंगे, इसको पहले खेल देते हैं, जब इसको लूज कर देते हैं, यहाँ पे ये 13 नंबर का 40 फंसेंगे, थोड़ा सा अप एंड डाउन करना होगा, कहाँ पे फ्री होगा ये देखना पड़ेगा। तो दोस्तों ये पे फ्री है, बिल्कुल फ्री है, और
ये आवाज करता है, ऐसा आवाज करता है। तो अगर ऐसा हम टाइट कर देंगे तो टक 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 आवाज निकल जाएगा। तो यहाँ से हमको सही से मिलाना पड़ेगा। तुम चारों आटे लेके टाइट कर दो, ठीक है ना। तुम ऐसे फुल टाइट कर दो, हम ऐसे मिला लेते। तो दोस्तों देखिए, ये अप एंड डाउन करना चाहिए, और पहले इस अप एंड डाउन नहीं होता था। तो दोस्तों देखिए आवाज करता है, ये सही नहीं हुआ, अभी अल्टर हो गया। तो दोस्त ये हमको अच्छा से मिलाना पड़ेगा। ये चारों टाइट हो गया ना, तो इसको हमको मिलाना पड़ेगा सही से। तो इसको आप सही से मिला लेंगे। तो इधर से भी हम मिला लेंगे इसको, ताकि इसका साउंड सही हो जाए। मतलब जैसा रहना चाहिए बुलेट का साउंड, ऐसा होना चाहिए। तो सही नहीं हुआ, आवाज आएगा शायद, इसको मिलाना होगा। ये तो मिल जाता है, ये नहीं मिलता है जल्दी ना, इसको हम मिलाएंगे सही से। तो दोस्त ये ज्यादा निकल गया अभी, ठीक है ना, ज्यादा निकल गया, इसको हम सही से मिला लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे पेचकस 4 के ऐसे फंसा देते, ठीक है ना। थोड़ा पेचकस का मदद लेना पड़ेगा, हिसाब से टर्न होगा। ये देखिए अभी बिल्कुल सही है, अभी आवाज नहीं है, टक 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 आवाज नहीं है। इधर टाइट होगा ना चारों, तो मेरा आदमी ने टाइट कर दिया। फिर एक बार हम खुद चेक कर लेंगे। तो इसको हम कर देते धीरे धीरे टाइट। तो दोस्तों देखिए अभी अप एंड डाउन कर रहा है, ठीक है ना, अप एंड डाउन कर रहा है ये भी अप एंड डाउन कर रहा है। इसका मतलब अभी लाइन में है टाइमिंग, इसका टाइमिंग जो है बिल्कुल लाइन में सेटिंग में। इसको कर देते टाइट, टाइट कर देते इसको भी टाइट कर देते, इसको भी टाइट कर देते। तो दोस्त देखिए अप एंड डाउन होता है। दोस्त इसमें थोड़ा नफरा हो गया, अभी ये बिल्कुल सही था, ये ज्यादा टाइट हो गया। ऐसा अगर रहेगा तो वाइब्रेशन करेगा और आवाज दूसरा होगा, पल्सर जैसा होगा। तो थोड़ा सा इसको लूज करना पड़ेगा। देखिए ज्यादा हो गया। तो इसको हम सही से मिला लीजिए। तो दोस्तों इधर कार्बेटर फंसाते, मेरा आदमी कार्बेटर भी काट करेगा, इधर हम टाइमिंग में फंसा दे ताकि जल्दी हो जाए, ठीक है ना। चलो इधर सब लोग कार्बेटर भी फंसा लेते हैं। तो दोस्तों अभी दोनों काट के हम एक नट को 13 नंबर टाइट, ठीक है ना। आप देखते हैं इधर ढकनी है, देखिए ऐसा पहले होना चाहिए, पहले है, ये भी पहले, ज्यादा टाइट भी नहीं ज्यादा टाइट भी नहीं, सेम जैसे हम लोग टाइट किए थे 90% दोस्त ऐसा ये मिलाना, और आपका गाड़ी हो जाएगा सक्सेस। सिर्फ आपका हाइड्रोलिक सही होना चाहिए। तो बिल्कुल सही है, इधर भी सही है, इसका प्रीमियम भी फंसा दे ऑयल पंप का, तो बिल्कुल सही है, ठीक है ना दोस्तों। तो अभी दो सेम वॉशर होगा, एक वॉशर यहीं पे डालते हैं, दूसरा वॉशर यहीं पे डालते हैं दोस्त, हो गया। अब इस कवर को हम लगा देंगे, ठीक है ना दोस्तों। फटाफट से हम फंसा लेते इसको। वॉशर फंस चुका, यहाँ पर बूस है, हाँ एक नीचे बूस है, चलो फंस चुका है। अभी तो अभी तीन एलन की है, तीन एलन की को हम टाइट कर देते, ठीक है ना दोस्तों। थोड़ा टाइट कर दे। अभी हम फंसाएंगे इसका मैग्नेट, फटाफट से टाइट करके मैग्नेट फंसा लेते। तो दोस्त अभी इधर कंप्लीट, अभी फंसा था हम लोग मैग्नेट, ठीक है ना। मैग्नेट फंस गया, मैग्नेट का वॉशर डाल दे, अभी 19 नंबर का नाट लगा देते, ठीक है ना। तो फटाफट से हम लोग मैग्नेट टाइट कर लेते हैं, फिर आरएस कवर लगाते हैं, नया गैस्केट लाए, आरएस कवर का गैस्केट मतलब मैग्नेट का गैस्केट लगा के रेसिवन से फटाफट से हम लोग
फ्री करके मोबाइल डालते हैं, ठीक है ना, मोबाइल डाल के करते स्टार्ट और दिखाते इसका साउंड कैसे हेड में मोबाइल से उठता है या नहीं, और साउंड टक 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 हाई या बंद हो गया, ठीक है ना। तो उसको फटाफट हम लोग मैग्नेट को टाइट कर लेते हैं। तो दोस्तों इधर कंप्लीट कार्बोरेटर भी कंप्लीट हो गया। अब हम लोग करते हैं आरएस कवर का पैकिंग, मतलब मैग्नेट सेट का पैकिंग। पहले दोस्तों डब्बा थोड़ा अलग था, अभी अलग हो गया, ठीक है ना, अभी अलग करते हैं। पहले वाला भी माल है मेरे पास, ये आरएस कवर का गैस की, ठीक है ना। इसमें हम लोग फटाफट से फंसाते हैं, फंसा के आरएस कवर फिट करते, मतलब मैग्नेट कवर फिट कर लेते और इंजन ऑयल डाल के स्टार्ट करते फटाफट से, ठीक है ना। तो दोस्तों इधर सारा काम कंप्लीट। आगे हम लोग लगे मैग्नेट सेट का कवर, मतलब आरएस कवर लगाएंगे। इसमें हम लोग मैग्नेट गैस्केट लगा दे, आरएस कवर का गैस्केट लगा देते कि तो फटाफट से हम लोग लगाते इसमें। अब भाई बच्चा थोड़ा अप एंड डाउन करके इसको फंसाएंगे। तो दोस्तों बिल्कुल फंस चुका है, ठीक है ना। अभी हम लोग फटाफट से 8 नंबर जितना सारा बोल्ट है फंसा लेते हैं। ये बड़ा वाला इधर फंस गया, एक इधर फंस गया, और सारा बोल्ट इधर से फंसा लेते हैं हम लोग फटाफट से। ठीक यार, फंस जाओ फटाफट से, फंस जाओ। तो दोस्तों सारा बोल्ट हम लोग फंसा लेते हैं इसमें। और एक जो है थोड़ा सा छोटा है, छोटा वाला इधर। तो अभी 8 नंबर टी दो। और दोस्तों अभी हम लोग फटाफट से टाइट कर लेते हैं, हाँ फटाफट से फंसा लेते हैं, ठीक है ना। तब फिर साइलेंसर लगा के स्टार्ट करके साउंड दिखाते हैं। फिर हम लोग को कार्बोरेटर थोड़ा सा खोलना पड़ेगा, क्या कार्बोरेटर ओवरफ्लो हो रहा है, ठीक है ना। तो फटाफट से हम लोग टाइट कर लेते हैं सब। तो दोस्तों अभी फटाफट से हम लोग साइलेंसर फंसा लेते हैं, ठीक है ना। 2 आदमी लग गया। अभी मेरा हाथ में है कैमरा, अभी बाहर में भी गाड़ी हम लोग खड़ा कर दे। यहाँ पे एक पंचर हो गया और एक काम है, दोनों का काम करना। पहले इसको तैयार करना, हम लोग साइलेंसर फंसा लेते फटाफट से, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। फिर हम लोग खोलेंगे इसका कार्बोरेटर। तो दोस्तों टैंक को फंसा दे, कार्बोरेटर में थोड़ा प्रॉब्लम है। आप करते हुआ मारते, अरे बोरिंग का पावन है, मारते स्टार्ट। तो दोस्तों देखिए स्टार्ट। बिल्कुल साउंड सही है, कोई भी टिक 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 जो साउंड था वो कुछ भी नहीं है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल टंच है। देखिए थोड़ा काट दिखाओ, इंजन यहीं पे कैमरा लाओ। तो दोस्तों देखिए कोई साउंड नहीं, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। जाओ दूर जाओ। तो दोस्तों देखिए बिल्कुल टंच है, कोई प्रॉब्लम नहीं इसमें। तो इसका जो प्रॉब्लम था दोस्तों, ये हाइड्रोलिक पंप है, ये हाइड्रोलिक पंप में प्रॉब्लम था। हाइड्रोलिक पंप बदलने के लिए हेड गोलक दोनों खुलना पड़ता है, हाफ इंजन खुलना पड़ता है, आरएस कवर मतलब मैग्नेट कवर खुलना पड़ता है। और इसका जो लॉक होता है, लॉक अगर सही से निकल गया तो सही है, नहीं तो इंजन भी खुलना पड़ता है। तो दोस्तों इसका काम कंप्लीट। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। गाड़ी काटने के बाद बिल्कुल पहले टंग टंग आवाज था, बिल्कुल सही एकदम टच हो गया दोस्तों। तो काटने के बाद चाबी भी ऑफ। दोस्तों बिल्कुल टच। एक हाइड्रोलिक का दाम है 800 रुपया, देख लीजिए अभी पेट से ताकि गलत ना हो जाए। 815 रुपया करके, 815 रुपया करके 2 लगता है। एक हेड गिस्केट का दाम है 356 रुपया, बोलो गिस्केट है, आरएस मैग्नेट सेट का गिस्केट है दोस्तों। तो बहुत सारा सामान लगता है, खर्चा भी ज्यादा है। 800 फिर से भूल जाते भाई बार बार। 815 रुपया करके ये हाइड्रोलिक का दाम, इसका दाम है 815 रुपया, ठीक है ना। इसमें खर्चा भी टोटल कंप्लीट हो गया। तो दोस्तों इंजन ऑयल सही था तो नहीं बदला है, ठीक है ना। अभी कितना खर्चा हम बताते हैं। एक 60 रुपए का आरएस कवर का पैकिंग हो गया, और 815 रुपया करके 1630 रुपया का, 1630 रुपया का इसका दाम है। और 100 रुपया का ये हो गया, बोलो गैस्केट का हो गया, और 356 रुपया होगा हेड गैस्केट का। रेसिबन लग गया 30 रुपया का। आपको कुछ लगा क्या छोटू? आप तो कुछ नहीं लगा। तो दोस्तों यही सब चीज लगा, ठीक है ना। और दोस्त और हम लोग का मजदूरी कितना, तो दोस्त हम मेरा मजदूरी लेंगे 1200 रुपया, ठीक है ना। 1200 रुपया लेना ही है। इसमें हम पहले भी एक दिन खाते मगर नहीं हुआ, हम कोशिश किए
टाइमिंग मिला के थोड़ा बहुत चला, सही चला, मगर 2-4 किलोमीटर चलने का फिर टक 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 आवाज निकालने लगा। इसलिए बोले नहीं, अभी हाइड्रोलिक का उनको फोन किया गाड़ी वाला को, तो हम बोले हाइड्रोलिक पंप चेंज करना, आपका खर्चा अच्छा हो जाएगा। बोले कितना का? बोले 3 से 4 हजार रुपये के आसपास खर्चा होगा। बोले ठीक है कर दो, गाड़ी सही होना चाहिए। बोले बिल्कुल सही होगा। तो अब इसका साउंड बिल्कुल टर्न से, तो अब हम लोग क्या करेंगे, कार्बोरेटर खुल के ओवर जो होता है ओवर का काम करके फिट कर दे सारा गाड़ी, और गाड़ी वाला को करते फोन। तो दोस्तों फिर बता देते 815 रुपया करके 1630 रुपया दोनों, हाइड्रोलिक का 1600 रुपया दाम है, 356 रुपया हेड गेस्किट का दाम है, और गोलोक गेस्किट का दाम है 100 रुपया, RS कवर का गेस्किट का दाम है 60 रुपया, ठीक है ना। तो ऐसे हम लगाते तो 100 रुपये को ले लेते, मगर एक बार मिलेगा इसलिए 60 रुपया, यही बात। और 1200 रुपये मेरा मजदूरी हो गया, आप इंजीनियर का 1200 रुपया मजदूरी, यही खर्चा हो गया। अगर इसमें मोबाइल नया डालेंगे R1 का 1100-1200 रुपये की मदद, ये मोबाइल फिल्टर लगते हैं, तो मोबाइल बिल्कुल सही है, इसलिए चेंज नहीं किया, इतना ही खर्चा हुआ। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों ये हो गया हाइड्रोलिक का डब्बा, ये हो गया RS कवर का पैकिंग। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।